सभी दोस्तों को राम राम हर महादेव। तो दोस्तों कैसे हैं? आशा करते सब लोग मस्त स्वस्थ होंगे। तो गाइस अभी हम निकल चुके हैं अपने वर्क के लिए और एफएम पे गाना बहुत जबरदस्त आ रहा है, तो आप सुनना चाहेंगे तो सुन सकते हैं दोस्तों। ये अभी रेडियो का गाना बज रहा है, तो अभी हम सफदरगंज पहुंच रहे हैं। ओफो। तो दोस्तों अभी सावन का महीना चल रहा है, सावन में अभी बारिश, बहुत अच्छी बारिश भी कल हुई है दोस्तों, और चारों तरफ हरियाली आपको नजर आएगी और बहुत ही अच्छा मौसम प्यारा लग रहा है। तो दिखा दे दोस्तों पर गाने के एंजॉय भी करते रहिए दोस्तों। तो हवा है, फिजा है, जमी की नहीं तो घटा है, तो फिर क्यों बरसती नहीं, उड़ती रहती है तू पंछी।